मैं इस यूजलेस बोल को फेंकने जा ही रहा था, तभी मैंने सोचा क्यों ना इसे काम पे लगाया जाए, जिसके लिए मैंने ऐड किया एक्वा सॉइल, जो अंडर वाटर प्लांट्स के लिए बेस्ट है। सॉइल को मैंने सैंड से कवर कर दिया और फुस स्प्रे करने के बाद ऐड कर दिया कुछ छोटे और बड़े वेलेस्नेरिया। ये बहुत हार्डी प्लांट्स होते हैं जिन्हें एक्स्ट्रा केयर की कोई जरूरत नहीं होती। वाटर फिल करने के 12 घंटे बाद ये कुछ ऐसा दिख रहा था। अब कुछ स्टोन्स डाल के एक ड्रिप टूट डाल दिया, जिसमें इकोसिस्टम बैलेंस करेंगे ये छोटे छोटे स्नेल्स। कृपया करके इसमें बेटा फिश रखने की बात ना करें।